टीएसएसबी के जितने भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आए हैं रिजल्ट से रिलेटेड, उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले जो नोटिस आया है वो है पोस्ट नेम नर्सिंग ऑर्डरली। पोस्ट कोड है इसका 39/24। तो जो इसकी कट ऑफ गई है वो हम देख सकते हैं यहाँ पे। इसकी जो कट ऑफ है 200 मार्क्स में से यूआर की 130 है, ओबीसी की 100 है और एससी की 121 है। इसका वेटिंग पैनल लिस्ट भी निकाली गई है, जो आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं। चलिए दूसरे नोटिस की तरफ चलते हैं। दूसरा नोटिस है आपका, दूसरा नोटिस की बात करते हैं। दूसरा नोटिस है आपका 807/23 पीजीटी केमिस्ट्री। तो पीजीटी केमिस्ट्री में जो भी वैकेंसी थी, इसमें टोटल वैकेंसी 26 थी, जैसा कि आप देख सकते हैं। यूआर की 5 थी, ईडब्ल्यूएस की 1 थी, ओबीसी की 3 थी, एससी की 3, एसटी की 2, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी की आप देख सकते हैं। जो इसकी कट ऑफ गई है यहाँ पे वो देखते हैं हम, वो क्या कट ऑफ गई है। वो ये जो यहाँ पे आपकी कट ऑफ गई है वो है यूआर की 300 नंबर में से 230, ईडब्ल्यूएस की यहाँ पे कोई भी वैकेंसी नहीं थी, ओबीसी की 209, एससी की 192, एसटी की 160 और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी बी की 124, कैटेगरी सी की 179। एक नोटिस ये कंप्लीट हो गया यहाँ पे। अब हम दूसरे नोटिस की तरफ, तीसरे नोटिस की तरफ चलते हैं। तीसरा जो नोटिस है वो आपको देखने के लिए मिलेगा यहाँ पे पोस्ट कोड। इसका जो पोस्ट कोड है 14/24। यहाँ पे जो वैकेंसी थी टोटल 19 थी, यूआर की 10, ओबीसी की 5, एससी की 2, एसटी की 1, ईडब्ल्यूएस की 1, पीडब्ल्यूडी में 1 थी, एक्स सर्विस मैन में 2 थी। तो यहाँ पर आपको फाइनल कट ऑफ देखने को मिलती है इनकी। फाइनल नहीं, सो टी की कट ऑफ है ये यहाँ पे इनकी। टी की जो कट ऑफ है यूआर की 130 है, ईडब्ल्यूएस अवेलेबल नहीं थे, ओबीसी की 126, एससी की 127, एसटी की 99, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी सी की 87 और एक्स सर्विसमैन की 76.50। अब जो हम चौथा नोटिस खोलते हैं, चौथे नोटिस में क्या है। चौथा नोटिस है हमारे पास, देख सकते हैं, ये है नोटिस पोस्ट कोड 9/24। यहाँ पर जो टोटल वैकेंसी थी 52 थी और यहाँ पे जो कट ऑफ गई है 200 नंबर में से गई है। यूआर में 123.25, ईडब्ल्यूएस में 113.25, ओबीसी में 71.75, एससी में 98.50, एक्स सर्विसमैन में 65, स्पोर्ट पर्सन की है 60 और पीडब्ल्यू कैटेगरी बी की है 92.75 और सब कैटेगरी सी पीडब्ल्यू डी 90.75। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपके ये लेटेस्ट जो भी डीएसएसबी ने रिजल्ट निकाले हैं उनके कट ऑफ बता दिए मैंने। अगर आपने यहाँ क्वालिफाई किया है तो एक बार जरूर चेक कर लीजिए। धन्यवाद गाइस। हाँ सर, एक नोटिस हो रहा है यहाँ पे 808/23। ये है पीजीटी बायोलॉजी का। पीजीटी बायोलॉजी की जो कट ऑफ गई है, ये आपकी कट ऑफ गई है यहाँ पे, ये यहाँ पे 300 नंबर में से गई है। यूआर मेल की गई है 216, ईडब्ल्यूएस 195, ओबीसी 172.02, एससी 181.73, एसटी है यहाँ पे 193.75, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी की आप कट ऑफ देख सकते हैं। और फीमेल की गई है 226.58, ईडब्ल्यूएस फीमेल 225.64, ओबीसी फीमेल 196.79, एससी फीमेल 210.76 और कैटेगरी पीडब्ल्यू डी की यहाँ पे कैटेगरी ए विजुअल हैंडीकैप 133.86। मेल और फीमेल दोनों की मिला के यहाँ पे एनटी एमसी में जो मेल कट ऑफ लगती है वो 225.35 है और ओबीसी 196.75 और
ठीक है दोस्तों, ये आपकी लेटेस्ट रिजल्ट के कट ऑफ्स हैं, एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए। धन्यवाद।